Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum, everybody. Well, yet again, we are back with another motion. The criminal justice system offers justice to the wealthy. Hamara nizam Pakistan mein, hamara justice Pakistan mein sirf usi aadmi ko dastiyab hai jiske paas paise hain ya power hai. I will start with a quote from Lord Black. There can be no equal justice where the kind of trial a man get depends on the amount of money he has. Agar aapki outcome trial ki depend karti hai criminal system mein to the amount of money you have, ya jitna aapke paas paisa hai, to usmein justice nahi ho sakta. Ye ek sabka American Supreme Court judge ki quotation hai jo main aapke aage rakh raha hu. Isi silsile mein baat karne ke liye humne socha ki Pakistan ke nizam mein ye cheez kitni relevant hai, kitni irrelevant hai. Humne aaj daawat di hai janab Salman Safdar sahab ko, jo ke Pakistan ke one of the top criminal lawyers hain. And on the other side, we have Sara Bilal, who is also a criminal practitioner and in her area of practice, mein, death row prisoners ko represent karne mein, she is one of the top. So I thought, ke, let's have them face to face and try to sift out what's the actual truth in the entire motion. So I'll start off with Sara. Hamara nizam jo hai ji, wo ameer aadmi ko favor karta hai, insaaf ameer aadmi ko milta hai. Jab hum dekhte hain ki koi qatl hota hai to jab tak wo noor muqaddam nahi hoti usko insaaf nahi milta. Zainab ko insaaf tab milta hai jab highlight hota hai ya uske piche NGOs aati hain, paisa aata hai. Lekin Allah Ditta ko, Akram ko, Imran ko insaaf nahi milta. Do you agree with that? Absolutely, lekin I would say ki sirf ye hamare nizam ka फीचर नहीं है, ये एक्चुअली दुनिया भर के निज़ामों का फीचर यही है. वी हैव गॉट मेनी इयर्स ऑफ डेटा एंड स्टैटिस्टिक्स फ्रॉम लेट्स जस्ट लुक एट कॉमन लॉ कंट्रीज एंड व्हेन यू लुक एट दैट इंफॉर्मेशन एंड यू लुक एट द डेकेड्स ऑफ डेटा दैट इज़ कम अबाउट द व्हाट्स क्लियर इज दैट इन एन एडवर्सेरियल सिस्टम इट हैज़ बीन डेमोंस्ट्रेटेड बियॉन्ड रिप्रोच दैट पीपल विद मोर मनी विद मोर means and resources are able to get a fairer outcome. मैं ये नहीं कह रही कि वो कोई नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं, but in general they get a fairer outcome. और जो सबसे सख्त सज़ाएँ होती हैं और क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का जो हमारे फौजदारी निज़ाम का एक्सपीरियंस होता है और उसकी जो सज़ाएँ होती हैं वो सबसे ज़्यादा जो है भारी पड़ती हैं उन सेगमेंट्स ऑफ सोसाइटी पे जो सबसे हमारे माजूर लोग होते हैं. अगर आप अमरीका में देखें तो इट्स ब्लैक पीपल, माइनॉरिटीज़, mentally ill people, people with psychosocial disabilities. Pakistan mein dekhe, the trends are exactly the same. And so, you know, in an adversarial system, it's not just Pakistan, it's around the world it has been demonstrated ki agar aap, if you're a person with means, you have a better chance of a fairer outcome or an outcome in your favor. बट आप, लेकिन मैं आपको आई लाइक टू इंटरजेक्ट हियर कि आपने बात की पर्सन विद स्पेशल एबिलिटीज़, उसके बाद आपने मेंटली इन लोगों की बात भी की. देखिए, इन लोगों को तो थ्रू आउट द वर्ल्ड इंपॉर्टेंस ज़रूर मिलती है और ये सॉर्ट ऑफ अस्यूम करना कि ये लोग गरीब होते हैं, ये भी आई थिंक वुड बी एन अंडरस्टेटमेंट. नो, सो देयर इज अ डिफरेंस. नो नो, बट जस्ट कमिंग टू माय पॉइंट, सवाल ये है कि जब आप इंग्लैंड में इशारा काटते हैं आपके घर फाइन आता है, पाकिस्तान में आप इशारा काटते हैं आपके घर वही सिपाही आता है और वो वाली आपकी इशारा जो भी आप चीज़ वहाँ दे के आते हैं वापस लेके आता है, तो फिर आप किस तरह कह सकते हैं कि ये निज़ाम की जो तफरीक है वो सिर्फ पूरे दुनिया में अवेलेबल है बट नॉट इन पाकिस्तान? अगर हम क्रिमिनल ट्रायल की बात करें और क्रिमिनल चार्जेस की बात करें तो ट्रैफिक ऑफेंस का एग्जांपल आई वुड से इज नॉट अ रियली गुड. नो नो, बट दैट्स अ क्रिमिनल ऑफेंस. बट इट डजंट रियली मैच विद व्हेन यू आर फाइटिंग फॉर योर लाइफ, लेट्स से फॉर एग्जांपल इफ यू आर फेसिंग अ सीरियस चार्ज. एंड आई थिंक जहाँ पे आपकी सबसे सख्त सज़ाएँ होती हैं वहाँ पे आपका जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का निज़ाम होता हैज़ टू बी the highest held to the highest standard. जिस मुल्क में आप सज़ाए मौत रखते हो, जब आप सज़ाए मौत देते हो, आप जैसे किसी भी निज़ाम की बात करें, इस्लामी निज़ाम की बात करें, जब अंडर इस्लामिक जुरिसप्रूडेंस जो निज़ाम था, जब भी आप सज़ाए मौत की केसेस की बात कर रहे होते हो या जराइम की बात कर रहे होते हो, तो उनकी जो ट्रायल्स हैं, उनकी जो फौजदारी सिस्टम हैज़ टू बी ऑफ अ मच हायर स्टैंडर्ड बिकॉज यू आर गिविंग हार्शर पनिशमेंट्स. सो इन दैट सेंस इफ वी टॉक अबाउट who is mentally ill, who is suffers from psychosocial disabilities, agar ek ameer aadmi ka beta jisna abhi ye case chal raha hai, who has had a history of maybe substance abuse or psychological problems, you inherently are at an advantage because it's very simple and it's very practical. Kanoon ko abhi aap chhode, kanoon aapko kehta hai ki koi bhi defendant ne कोई भी अगर चार्ज के खिलाफ प्ली लेनी हो फॉर अ लेसर सेंटेंस और फॉर नॉट गिल्टी टू प्रूव हिज इनोसेंस, वो स्पेशल प्ली डिफेंडेंट के ऊपर बर्डन है कि उसने प्रूव करनी है. राइट, दे हैव टू प्रूव दैट बियॉन्ड ऑन अ बैलेंस ऑफ प्रोबेबिलिटीज, इट्स अ डिफरेंट बर्डन.
नाउ एक अमीर आदमी जो है उसका बेटा अगर बीमार है, उसका दिमागी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं है, तो उसके 100 रिकॉर्ड होंगे, उसको ट्रीटमेंट भी मिली होगी, वो डॉक्टर पे भी गया होगा, उस डॉक्टर का वो डॉक्टर वैसा होगा जो मोहल्ले का हकीम नहीं होगा, उसके पास रिकॉर्ड भी होंगे, अस्पताल गया होगा, उसकी ट्रीटमेंट की हिस्ट्री होगी, जो उसका वकील विच वुड ऑब्वियसली बी अ बेटर वकील वुड हैव एन ईजियर टाइम डिस्पेलिंग द बर्डन. आई एम नॉट सेइंग दैट हर दफ़ा वो कट पाएंगे, बट आई एम सेइंग दे हैव मेरा क्लाइंट फॉर एग्जाम्पल जो अल्लाह देता है उसको इंसाफ मिलेगा, जो जो इज ऑल्सो सफरिंग फ्रॉम अ सीवियर मेंटल इलनेस फॉर एग्जाम्पल, राइट? His first interaction with any mental health services is going to be in the jail. And when he gets to the jail, and whether it's in Pakistan, by the way, the same goes true for the United States also. He goes to the prison, usko pakda gaya, usko police ne maar pita ke confession leke andar dal diya, theek hai na? Ab uski trial shuru ho rahi hai. Ab uska jo vakeel hona hai, wo state appointed counsel hona hai, na usko jaake wo kabhi milega. उसकी बस फैमिली को देखेगा जब उसकी फैमिली पेशियों पे आएगी, एट मोस्ट जो बंदा आया होगा उसको भी 5 मिनट वो मिल लेगा. उसके बाद ना उसकी फैमिली को पता होगा कि जी जिन चढ़ा था या एक दफ़ा इसने मज़ार पे पेशाब कर दिया तो जिन आ गए इसके ऊपर, लेकिन यू नो ना उसके वकील को पता होगा व्हाट आर द ऑल द रूल्स सराउंडिंग इंसैनिटी, हाउ डू यू स्पॉट अ मेंटल इलनेस, ना जज साहिबान को पता होगा. अस्यूम कर रहे हैं कि एक जो, बट इट्स ट्रू, आई एम नॉट अस्यूमिंग, बट व्हाई आर वी अस्यूमिंग कि एक पढ़ा लिखा वकील जो है वो ये सब चीज़ों को ज़्यादा बेहतर जानता होगा, या अमीर वकील, या एक लेट्स से आप दोनों के स्टैचर का वकील इन चीज़ों को जानता होगा. और आई जस्ट गिव यू एन एग्जांपल, लेट मी इन्वॉल्व सलमान साहब एज़ वेल इन द डिबेट. लेट मी आंसर दिस. ये हवा की बातें नहीं है अहमद, बिकॉज दीज आर थिंग्स दैट एक्चुअली वर्क. सलमान साहब जस्ट डिड अ शो, अ ब्रिलियंट शो ऑन कानूनदान, ऑन इंसैनिटी, राइट? आई स्पेंट द लास्ट 12 इयर्स I've studied this topic because I've got access, right, to people who've taught me from abroad and people who've taught me here. That is the difference between me representing somebody like this and somebody in Dipalpur who's the state appointed counsel for somebody in the jail. Access ki baat kar rahe hain ki access law firm ki baat kar rahe hain? I'm talking about any state appointed counsel. Let me involve him in the debate as well. So there is a difference, and agreed. To ignore that difference is actually, I think, no. foolishness. देखिए जी, बात यह है कि सारा बीबी तो ये कहती हैं कि अगर आपके पास सलमान सफदर साहब बतौर वकील हों तो ऑफ कोर्स आपको इंसाफ मिलेगा, लेकिन अगर अहमद पंसौता जैसा गरीब वकील होगा तो इंसाफ तो छोड़ दीजिए, आपको हो सकता है हियरिंग भी ना मिले. एंड सेकेंडली शी ऑल्सो सेज कि पूरी दुनिया में ये निज़ाम यही है कि जो अमीर आदमी है या जो पावरफुल आदमी है उसको इंसाफ मिल जाता है, एंड उसके सिलसिले में उन्होंने एग्जाम्पल साइट किए हैं, वो आपके सामने हैं, मेंटली चैलेंज लोग, गरीब लोग. सो डू यू अग्री विद दैट? आपने अपने प्रोग्राम का आगाज़ जो है वो एक US लॉ लॉर्ड के कोर्ट से किया. द अदर डे आई वॉज वॉचिंग अ प्रोग्राम ऑन नेटफ्लिक्स, और एक कंसर्न्ड क्लाइंट अपने लॉयर से पूछता है विल आई गेट जस्टिस, तो द लॉयर रिप्लाइज देर इज़ नो सच थिंग इज़ गेटिंग जस्टिस, ईदर यू आर लकी विद इट और अनलकी विद इट. तो पाकिस्तान में भी काफ़ी हद तक मैं कहूँगा कि इंडिविजुअल्स जो हैं वो सिस्टम के रेमो करम पे हैं, मगर अगर आप क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को देखें और पाकिस्तान पीनल कोड की हिस्ट्री को और क्याम पाकिस्तान से लेकर आप 2021 तक का ज़रा जो सफ़र करें, तो ये जो वेल्दी एंड डिफेंडेंट्स और एक्यूज्ड विद डीप पॉकेट्स, व्हेन इज़ इट दैट दे वर इन्वॉल्व विद द क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम ऑफ पाकिस्तान? ओनली लेटली, लेट 90s में, जब फेडरल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी आती है, जब डिसऑनेस्ट क्राइम्स और डिसऑनेस्टी से रिलेटेड ऑफेंसेस सच एज एम्बेजलमेंट, मिसअप्रोप्रिएशन, करप्शन, नैब जब इंट्रोड्यूस होती है, तो दीज डिफेंडेंट्स और दीज एक्यूज दे कम इन द पिक्चर. प्रायर टू दैट क्या था फौजदारी के निज़ाम में? ज़र, ज़न, ज़मीन, इन तीन मोटिव्स के अलावा एन हैंडफुल ऑफ क्रिमिनल लॉ ऑफेंसेस इन्वॉल्विंग offenses against the property, chori, dakheti, offenses against the religion, very rare, blasphemy, and mostly offenses against the person, including rape and including murder. ye offenses jo hain ye aana shuru hue. main ye samajhta hu ki Pakistan mein mujhe 20 saal ho gaye faujdari ki practice karte hue, aur main jo 20 saal ka mera safar hai wo aagaaz uska ghareeb मुस्तहिक डिज़र्विंग लोगों की वकालत करके हुआ, और 6 साल मेरी बहुत क्लोज इंटरेक्शन रही. आप कह रहे हैं अब आप उनकी नहीं करते, पर इन अमीरों के पीछे भी गरीब ही हैं.
कहने का मतलब इन अमीरों के पीछे लोग गरीब हो जाते हैं कि गरीब नहीं होते। ये लोग मौका ना देते तो आज परहैप्स हम यहाँ तक ना पहुंचे। मैं समान सब एक चीज ऐड करूँ, आपने भी यू नो स्पोकन अबाउट द नेशनल अकाउंटेबिलिटी लॉज, बट अकाउंटेबिलिटी लॉज, फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का लॉ, एंटी करप्शन लॉ, इसमें तो ऑलरेडी अगर आप देखें तो जो लोग इन्वॉल्व होते हैं वो कहीं ना कहीं से अमीर होते हैं या उन्होंने पैसे कमाए होते हैं। तो एक ऑर्डनरी क्रिमिनल ट्रायल में, मतलब हम एग्जांपल देते हैं, अगर आप देहातों में मशहूर है, मतलब पाकिस्तान के, आई एम नॉट ट्राइंग टू प्लीज यू और एनीथिंग, बट अगर आप पंजाब में जाएं और आप नाम लें तो पाकिस्तान में 2 से 3 नाम जो हैं वो लिए जाते हैं कि अगर आप इनको वकील कर लें, एंड आई एम ऑल्सो नॉट ट्राइंग टू सजेस्ट कि आप लोगों को करने का मकसद ये है कि जज इन्फ्लुएंस होते हैं या नहीं होते, बट देर इज़ दैट एलिमेंट दैट वी नीड टू अंडरस्टैंड एंड डिसाइफर कि वो क्या एलिमेंट है कि आपको वकील कर लें, आज़म तारड़ साहब को करें या किसी और बड़े वकील को करें। तो मैं आपको 2 एग्जांपल्स दे देता हूँ और वो रिसेंट एग्जाम्पल्स हैं, आपको ज़्यादा दूर नहीं जाना पड़ेगा। दीज आर द पीपल और फैमिलीज विद द ह्यूज फाइनेंशियल रिसोर्सेज एट देयर डिस्पोजल। मैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के ट्रायल की एग्जाम्पल दूंगा कि क्या पाकिस्तान के बेस्ट ऑफ द बेस्ट क्रिमिनल लॉयर्स इंगेज करने से, जस्ट बिकॉज समवन इज पावरफुल, जस्ट बिकॉज समवन कैन अफोर्ड द टॉप नॉच, इज ही एबल टू एस्केप क्रिमिनल लायबिलिटी और क्रिमिनल पनिशमेंट? अच्छा, आगे आ जाते हैं। अब शाहरुख जतोई का केस ले लें, अनदर एक्यूज्ड सन ऑफ अ वेरी वेल्दी मैन। कौन से पाकिस्तान के लॉयर हैं जो उनके रेडार पे नहीं थे? कौन से पाकिस्तान के क्रिमिनल लॉयर हैं जो उनके पैनल पर नहीं थे? आज भी क्या वो 788 को तुड़वाने में कामयाब हो सके? नहीं। अब मैं आपको अपना व्यू पॉइंट जो देना चाहता हूँ रिगार्डिंग दी वेल्दी एंड दी इन्फ्लुएंशियल, मैंने ये देखा कि पाकिस्तान में क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन अपने मंतकी अंजाम, लॉजिकल कंक्लूजन तक पहुँचती सिर्फ गरीब के केस में। अमीर किसी ना किसी स्टेज पर क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन को कलैप्स करने में, उसको स्टे करने में, उसको स्टॉल करने में, उसमें इंगेज होने में, उसको डिले करने में ज़रूर कामयाब हो जाता है, मगर वो इंसाफ कभी नहीं ले पाता। मैं ये भी पूछना चाहूँगा, आपसे भी पूछता हूँ, मैडम सारा बिलाल से भी पूछता हूँ कि आपने इंसाफ किस चीज़ का नाम रखा हुआ है? व्हाट इज़ जस्टिस? क्या सज़ा हो गई तो इंसाफ ना हुआ? इंसाफ, अदल और इंसाफ से अगर किसी शख्स को सज़ाए मौत हो जाती है तो प्रॉबेबली ही जस्ट गॉट व्हाट ही डिज़र्व्ड। पाकिस्तान के क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में गरीब लोगों के लिए जितनी सहूलतें और जितने लोग यहाँ पर रेडिली अवेलेबल हैं टू हेल्प देम, दैट इज़ जस्ट फिनोमिनल। मैंने ऐसा सपोर्ट क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का कहीं नहीं देखा। मैं आपको उसकी मिसाल दे सकता हूँ। आप कंप्लेनेंट हैं, आप केस के मुदई हैं, तो ऑल यू हैव टू डू इज़ टू रिपोर्ट अ क्राइम टू द इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी एंड दे विल डू द रेस्ट। देर इज़ नाउ, शुरू से ही, सिंस द क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान, प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट हमेशा से एग्जिस्ट करता था। प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट किसके लिए? प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट एग्रीव्ड कंप्लेनेंट के लिए। देर इज़ नो नीड टू इंगेज प्राइवेट कंप्लेनेंट काउंसिल्स। अगर आप मुतमिन नहीं हैं विद दी ऑरेटरी स्किल्स, विद दी ब्रेविटी, विद दी प्रोनंसिएशन, विद दी केस प्रेजेंटेशन, ये लोग बड़े टेक्निकली साउंड होते हैं जो प्रोसिक्यूटर्स होते हैं। ये प्रोसिक्यूटर्स आप अपना केस इनके हवाले कर दें तो आप भूल जाएं। प्रॉबेबली जो एक अच्छा वकील जूरिसप्रूडेंस बताते हुए जज साहब से 10 मिनट लेगा, एक सरकारी वकील 1.5 मिनट में वही बातें, हिटिंग द नेल ऑन द हेड टू द पॉइंट, वो मैसेज अक्रॉस देगा। सो मुदई के लिए इन द फॉर्म ऑफ द प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट, जो आपकी नुमाइंदगी एक मुदई की, एक ग्रीव्ड पार्टी की, ट्रायल कोर्ट से मैजिस्ट्रेट कोर्ट, सेशन कोर्ट, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट तक, वो वहाँ मौजूद है। और हाफ ऑफ द पीपल दे शो देयर ट्रस्ट एंड कॉन्फिडेंस इन द प्रोफेशनल एबिलिटीज ऑफ द स्टेट प्रोवाइडेड लॉयर। कुछ लोग होते हैं जो चाहते हैं कि उनको बड़ी फ्लावरी और चेस्ट एक्सप्रेशन में उनको जो है वो अपनी केस प्रेजेंटेशन चाहिए, तो वो आगे जाते हैं। मैं जरा सारा को भी इन्वॉल्व करूँ। आपने यू नो यू हर्ड सलमान साहब ऑब्वियसली एक्सप्लेन इट एक्सेप्शनली वेल ऑन अ फ्यू पॉइंट्स। अब मेरा आपसे वही, ऑफ कोर्स वंस अगेन इट ब्रिंग्स इट बैक मी टू द सेम क्वेश्चन, आपकी जो एग्जांपल्स दैट यू वर गिविंग, मैं उसी को थोड़ा सा क्लैरिफाई करना चाहता हूँ। उन एग्जांपल्स में ये चीज़ एस्टैब्लिश नहीं हो रही कि पाकिस्तान में जो इंसाफ है वो सिर्फ
एक अमीर आदमी को मिलता है. आपके बात यह कि वो बेसिकली अंडर प्रिविलेज लोग हैं, उनके तो और बहुत सारे रीजंस हैं ना मिलने के इंसाफ. बट आप किसी एक गरीब आदमी की, जो कि मैं आपको बेशतर एग्जांपल्स दे सकता हूँ, लेट्स से अगर आप जैनब का केस उठाएं, जो कि आपको भी दिया था एग्जांपल, मैनी अदर रेप केसेस, मैनी अदर यू नो मर्डर केसेस, जिसमें इंसाफ होता है, इंसाफ अगर यही है कि उसको सजा होनी है. आई थिंक दैट्स, आपने अपने सवाल का जवाब उधर ही दे दिया. व्हाट आई वाज गोइंग टू से, आई थिंक सलमान रेज्ड अ वेरी इंटरेस्टिंग पॉइंट एंड आई थिंक दैट इज अ डिस्कशन वर्थ हैविंग. व्हाट इज जस्टिस, व्हाट कॉन्स्टिट्यूट्स एज जस्टिस. अगर आप एक विक्टिम की फैमिली को पूछें कि सजा देनी, उससे उनका दिल हल्का हो गया, यू नो डिड दे फील दैट दे गॉट जस्टिस, द मेजॉरिटी ऑफ देम विल से नो. जब एक वायलेंट क्राइम कमिट होता है, राइट, स्टेट क्या कहती है? स्टेट आके कहती है हम बदला लेंगे, हम पनिशमेंट देंगे, ये इंसाफ है. जो फैमिली है जिसका बंदा मारा गया या बच्ची मारी गई या उसको कोई मेंटल हेल्थ सर्विसेज नहीं प्रोवाइड की जाती, ना उनकी फैमिली को ट्रॉमा काउंसलिंग मिलती है, ना उनकी फैमिली को कोई सोशल सपोर्ट मिलता है, कुछ नहीं मिलता, राइट. सो अगर आप, एंड बाय द वे अगेन, दुनिया में मैं अमेरिका का एग्जांपल ज़्यादातर इसलिए इस्तेमाल करती हूँ क्योंकि वहाँ की जो कम्युनिटी अगेंस्ट क्रिमिनल जस्टिस रिफॉर्म इज प्रीटी वेल एडवांस, उनकी मूवमेंट्स हैव बीन वेरी एडवांस फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम बिकॉज दे हैव वेरी बिग प्रॉब्लम्स एसोसिएटेड विद द क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम जस्ट लाइक हमारे यहाँ. अगर आप उनके भी देखें तो वहाँ पे विक्टिम्स ग्रुप्स आर नाउ एडवोकेटिंग एंड सेइंग कि ये जो जस्टिस प्रोसिक्यूटर्स जाके लेते हैं ये हमारे नाम पे नहीं लेते, दिस इज़ नॉट, वी आर बैंकरप्ट एट द एंड ऑफ दीज ट्रायल्स, वी आर ट्रॉमेटाइज्ड एट द एंड ऑफ दीज ट्रायल्स, हमें सोशल सर्विसेज नहीं मिल रही, हमें सोशल सपोर्ट नहीं मिल रही, दिस इज़ नॉट व्हाट जस्टिस लुक्स लाइक. एंड आई थिंक दैट इज़ वर्थ अ कॉन्वर्सेशन टू हैव कि व्हाट डज जस्टिस मीन, वेदर इट मीन्स इन द इस्लामिक कॉन्टेक्स्ट, in our social context, what does it mean, right? And there's many different progressive theories of justice that talk about what that means. I like specific ones from Rawls and stuff that talk about it's the fairest outcome for the person, both the victim and the defendant. It's not just something that's written down in the law. But but you said ke, let's say jo justice ki, that's a very interesting point. Right. So what is Zainab, what is justice for Zainab's family? But law doesn't say anything about that. Exactly. But does it? But it should be, right? No, because the law right. just says ki ji aap bas punishment de de, wo punishment hogi and that's justice. Nee, but puri duniya mein law yahi kehta hai. Right, but aap America ki example dein, kahin ki bhi dein, law to yahi keh sakta hai ki saza hogi. सवाल मेरा ये है कि सज़ा जैनब के मर्डर को भी हुई है, सज़ा लेट से अस्यूमिंग नूर मुकद्दम के मर्डर को भी होगी, और एक अमीर है एक गरीब है. अगर आप जस्टिस की डेफिनेशन इतनी वाइड स्प्रेड कर देंगी जो कि आप बात करी, एंड आई इट्स नॉट वाइड स्प्रेड, इट्स एक्चुअली वेरी मच इन लाइन विद व्हाट इस्लामिक प्रिंसिपल्स आर. नो नो, इस्लाम एक्चुअली टॉक्स अबाउट दैट. हाउ इज इस्लाम, लेट्स से कहता है आप हाथ काटते हैं, हाथ काटने के बाद सिंपल नहीं कहता, मैं एंड यू नो इस्लाम जस्ट हियर मी आउट ऑन दैट. लेट्स से अगर इस्लाम कहता है हाथ काटते हैं, पाकिस्तान पीनल कोड कहता है किसी को, आप समझ के थोड़ी देर के लिए कहता है, आप कह लिए, आप मेरा इस्लाम कहता है कि हाथ नहीं, इस्लाम कहता है, और अगर और अगर और अगर कैवियट बताएं, और अगर यही बात लोकल लॉज कहते हैं कि आप फरानी सजा दें, तो इसके अलावा लोकल लॉ ये तो नहीं कह सकता कि जो उसके लवाहिकीन हैं आप उनको मेंटल सर्विसेज दें, हमारा तो लॉ नहीं कहता. दैट इज नॉट जस्टिस, राइट. सो अगर आप, इफ यू जस्ट लुक एट के कानून क्या कहता है, पूरी दुनिया में हर निज़ाम का कानून क्या कहता है, कानून ये कहता है कि जी ये पीनल कोड है, इसमें अगर ये जुर्म कमिट हुआ तो ये उसकी सजा है. उसके बाद हम वकीलों को क्या बताता है कि एक क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है, राइट, एक तरीका और एक निज़ाम है, एंड इट्स अ सेट ऑफ रूल्स जिसके तहत यू हैव टू प्रूव कि एक तो हुआ एक्ट के नहीं कि उसने जान के किया, और दूसरी फिर उसकी क्या अप्रोप्रिएट सज़ा होगी, राइट. नाउ इफ यू इवन लुक एट दैट प्रोसेस, वो जो प्रोसेस है वेयर बाय द क्रिमिनल ट्रायल एक्चुअली टेक्स प्लेस, जहाँ पे फौजदारी मुकदमा चलता है, दैट इट्सेल्फ फ्रॉम द बिगिनिंग टू द एंड फेवर्स पीपल विद मींस, ठीक है ना. आप ये सलमान साहब को भी पता होगा कि जब भी कोई क्राइम होता है विक्टिम या डिफेंडेंट, आई स्पीक मोर फ्रॉम द डिफेंडेंट पॉइंट क्योंकि मैंने कभी प्रोसिक्यूशन मैंने जिंदगी में की नहीं, ना मैं कंप्लेनेंट की कभी वकील हूँ, आई हैव ऑलवेज बीन अ डिफेंस लॉयर, सो दैट्स व्हाई माय एग्जांपल्स आर ऑल स्टेम फ्रॉम दैट. बट इजंट दैट राइट कि आपने जितने लोगों को रिप्रेजेंट किया है जो कि अंडर प्रिविलेज्ड हैं, और स्पेशली ऑन द मेंटल हेल्थ साइड, डेथ रो प्रिजनर्स, बहुत सारे लोगों को इंसाफ मिला भी है इसी निज़ाम में,
और आप बिकॉज ऑफ एक्स्ट्रॉर्डनरी एफर्ट एंड एक्स्ट्रॉर्डनरी रिसोर्सेज दैट हैव बीन प्लाउड देयर. सलमान साहब ने बात की थी कि पाकिस्तान के निजाम में वेयर दैट्स दैट्स व्हाट आई वांट टू अंडरस्टैंड कि आपने वो रिसोर्सेज जो हैं लेट्स से वी हैड टू रेज देम वी हैड टू रेज दोस रिसोर्सेज एंड वी डू दिस वर्क डे इन एंड डे आउट एंड वी हैड टू डेवलप दैट. आई एम नॉट सेइंग हाउ यू रेज दोस रिसोर्सेज. माय क्वेश्चन इज कि जब आप उन रिसोर्सेज की आपके पास एक्सेस आ गई उन रिसोर्सेज को आप लगाते कहां पर इन्वेस्ट. सो वी गो एंड वी इन्वेस्टिगेट राइट बिकॉज मेरा क्लाइंट फॉर एग्जांपल इफ आई वाज नूर मुकद्दम जाहिर लॉयर जो उसका डिफेंडेंट आई एक्चुअली थिंक आईड हैव अ मच ईजियर टाइम इन वन वे एंड इट विल बी अ मच डिफिकल्ट टाइम इन अनदर वे बिकॉज टेक्निकली स्पीकिंग अगर ये केस मीडिया में ना होता है देयर वाजंट पब्लिक आउटरेज एंड यू नो पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेस कनेक्टेड टू दिस ट्रायल इट वुड बी द ईजिएस्ट क्रिमिनल ट्रायल फॉर मी टू गेट हिम नॉट अ डेथ सेंटेंस बिकॉज I could have had looked up his criminal records, I could have looked up his mental health records, I could have had a bunch of affidavits, I could have had dragged some really important witnesses as character witnesses for the parents, for the guards, for the this, for the that, I would have put therapy works on trial. There's so much documentation for me to play with. Now, if I am my own clients, for example, Imdad Ali's lawyer, even after 20 years, after 20 years that he has spent in jail, we know and everybody in the prison knew ke ye banda bol bhi nahi sakta right sabse pehle hamare investigators gaye unko milne unhone wapas aake unhone kaha ki ji wo to bol bhi nahi sakta humne jail ko likha aapke paas 20 saalon se ye banda hai aap usko taangne ja rahe hain hame please hum iske vakeel hain hame iske medical records de de jail ne kaha freedom resources to wahan par bhi main aapko bata rahi hu na differentiate aap kaise kar rahi hain no because I'll tell you how difficult it is to get them right and a normal criminal lawyer a state appointed lawyer will never spend that time even a privately engaged lawyer will not spend that time okay because jail ke chakkar kaatna aur baar baar jail ko likhna ke ji hame record de unhone nahi diya ji mere paas nahi hai fir vihari jail ne de diye usse pehle jab multan jail mein tha unka ji record jal gaye fir hum advocate general pe aapke paas gaye fir humne wahan pe istida ki ji khuda ke waste supreme court mein case lagne wala hai iske record to pesh kare jis din se ye jail mein aaya tha And when then the AG office asked for the records, वो तमाम record निकल आए हमें 6 महीने लगे सिर्फ ये record लाने में Now, what did those records reveal? Just to give you an example, it was astounding what it revealed. जिस दिन से इमदाद अली को judicial remand हुआ था जिस दिन से वो jail गया था उस दिन से वो इतना पागल था कि वो वहाँ पर jail में separate cell में under treatment रहा 20 सालों तक ये इन्फॉर्मेशन ना स्टेट अपॉइंटेड काउंसिल ने दी ना जो जेल का बंदा हर रोज़ जो हर तारीख पे चक्कर लगाता था उसने दी ना प्रोसिक्यूटर ने रेस की उसकी बीवी ने ट्रायल कोर्ट में कहा कि जी मेरा खामवद पागल है ये इस हकीम के पास जाता था जज साहब ने उस हकीम को लेटर लिखा कि जी आप पेश हो हकीम ने लिखा जी मेरा कभी नहीं था मेरे पास कोई कुछ नहीं है वहीं पर बात ठप होगी So what I'm saying to you is that ये जो हम कहते हैं ना that and I agree with Salman साहब हमारे कानून में हमारे constitution में हमारे कानून में पाकिस्तान में actually बहुत progressive चीज़ें हैं for example you can't agree with the right to of course I can to a state appointed counsel and that is a very beautiful provision and it is there every time but sir there's a difference between having representation and having effective representation एक बड़ा famous मुहावरा है नॉट मुहावरा दिस इज एन एग्जाम्पल फ्रॉम अ यूएस कोर्ट एंड दिस केस एक्चुअली वेंट टू द यूएस सुप्रीम कोर्ट और जस्टिस स्कालिया विच इज़ यू नो क्या कहें अब वो चले गए अल्लाह का शुक्र है वो चले गए इस दुनिया से बट ही वॉज अ वेरी डैमेजिंग जस्टिस हु केम आउट विद अ लॉट ऑफ वेरी परवर्स जाफर को आपने लीगल रिप्रेजेंटेशन ऑफर कर दिया आई होप यू विल नॉट रिप्रेजेंट हिम आई डोंट रिप्रेजेंट रिच पीपल दे हैव मेनी अदर लॉयर्स मोर केपेबल लॉयर्स टू रिप्रेजेंट देम आई रिप्रेजेंट नो वंडर यू आर रिप्रेजेंटिंग मी आई ओनली रिप्रेजेंट पुअर पीपल एंड सो व्हाट दे डिड वाज कि देयर वाज अ केस इन व्हिच देयर वाज अ डेथ रो प्रिजनर इन द यूनाइटेड स्टेट्स सारी उसकी अपीलें वगैरह खारिज हो गई थी वो जब सेकंड उनका हेबियस राउंड होता है फेडरल हेबियस राउंड पे उन्होंने जाके ये कहा कि जो उसका ट्रायल कोर्ट का वकील था वो सोया हुआ था एंड दे हैड वीडियो एंड ट्रांसक्रिप्ट कि वो वकील सोया हुआ है थ्रू आउट सो दे सेड दैट डज नॉट काउंट एज इफेक्टिव असिस्टेंस इट शुड हैव बीन डिक्लेयर्ड अ मिस ट्रायल कि आपका वकील डिफेंस काउंसिल थ्रू आउट द ट्रायल सोया हुआ है खराटे लेके सोया हुआ है दे पुट पीपल ऑन ट्रायल हुअर इन द कोर्ट इंक्लूडिंग द स्टेनोग्राफर कि वो खराटे ले रहा था बंदा हाउ इज दैट रिप्रेजेंटेशन राइट ड्यूरिंग अ ट्रायल
When it went up to the Supreme Court actually, Justice Scalia and a bunch of them, they actually came and said, you know what, the whatever their amendment that guarantees, you know, the right to a public defender in defense, they said they guarantee a right to a defense, not a defend, guarantee a right to a lawyer, not a lawyer that's awake during your trial. I mean, this is the perversity of the law. And utar se, halat ek jaise hain sari jagah. But it was a great judgment because it caused such an outroar, just like the previous Imdad Ali judgment, that it introduced the concept of ineffective assistance of counsel, which is a grounds for actually having a retrial. Sir, aapne Sara ki badi ye wali tafseeli baat suni hai. Dekhiye, if you go deep into the argument that she's making, तो वहाँ पर तो बात सर वन वे और दी अदर जाके इफेक्टिव असिस्टेंस को अगर हम डिफाइन कर लें, इफेक्टिव असिस्टेंस कैसे आती है अच्छे वकील से, अच्छा वकील कहाँ से आता है जिसको आप अच्छे पैसे देंगे, अच्छे पैसे आप किसको देंगे, सलमान साहब को देंगे. तो इन दी एंड इट ऑल बॉयल्स डाउन टू दैट कि पाकिस्तान में जो आदमी अमीर है उसका वकील जो है वो और जो इमारत है उसके साथ एसोसिएटेड है कि ही विल ऑब्वियसली गो फॉर अ बेटर लॉयर बिकॉज जो अच्छे वकील हैं वो ज़्यादा चार्ज करते हैं. वेयर एज ऑन द कॉन्ट्ररी अगर आप दूसरी साइड पर देखें कि जो आम वकला हैं वो ये शायद ये वाले पॉइंट्स नहीं उठा सकते, ये फिनेस जो लॉ है या नाइसिटीज़ ऑफ लॉ हैं वो नहीं उठा सकते. तो इज़न्ट दैट प्रूवन देन? देखिए, सबसे पहले तो मैं सारा बिलाल की तारीफ करना चाहूँगा कि जहाँ वो आप भी नहीं कर सकते ना, वो नहीं कर सकते ना, आप तारीफ कर सकते. बात ये है कि पाकिस्तान परहैप्स वो मुल्क है जहाँ पर एक गरीब आदमी को फौरी भी, मुफ्त भी और सस्ता भी लीगल रिप्रेजेंटेशन मिलती है. अगर मैडम सारा बिलाल ने इफेक्टिव रिप्रेजेंटेशन का मतलब एलिक्वेंस रखा हुआ है तो शायद वो उसको ना मिल पाए जो उसको पनसोटा साहब से मिल सकती है या मैडम के चेस्ट एक्सप्रेशन से मिल सकती है. बट नेवरदलेस ही विल नेवर गो अनरिप्रेजेंटेड. नो वन इज़ कंडेम्ड अनहर्ड इन पाकिस्तान. आई एम अ विटनेस टू इट. मैं एक चीज़ ज़रूर कहना चाहूँगा जहाँ पर मैं आपसे एग्री करता हूँ कि मैंने अपने करियर का आगाज़ किया, आई हैड नो ब्रीफ टू आर्ग्यू, आई गॉट माई ब्रीफ्स फ्रॉम द जेल, आई कन्विंस देम यू आर इन सेफ हैंड्स, आई विल वर्क हार्ड. व्हेन आई वाज आर्ग्यूइंग माई केसेस यू विल नॉट बी एबल टू डिफरेंशिएट वेदर इट इज़ अ पेड वर्क और इट इज़ प्रो बोनो. ज्यादती वो लॉयर्स कर रहे हैं जो हाफ हार्टेड इंटरेस्ट लेते हैं केसेस को आर्ग्यू करते हुए जब उनको मौका भी मिले. और पाकिस्तान तो वो मुल्क है जहाँ पर आप अपना हाथ सीधा ही 302 पर कर सकते हैं. मैं बहुत हैरान होता हूँ यंग लॉयर्स, बडिंग लॉयर्स, डेब्यूटेंट्स, कौन सा ब्रीफ है 302 का? ये तो 10 साल की सीनियरिटी के बाद आना चाहिए था आपके पास. व्हाई डू यू हैव दिस ब्रीफ इन योर हैंड? दैट्स इफेक्टिव असिस्टेंस ऑफ काउंसल स्टैंडर्ड्स. आपने अगर इतनी बड़ी चीज़ पर हाथ डाला तो क्यों डाला? मेरे दफ्तर में लोग आते हैं काम सीखते हैं. जब वो काम सीखते हैं तो मैं सबसे पहले कहता हूँ कि अब जाके उन लोगों को, डिज़र्विंग को, मुस्तहिक को, गरीब को रिप्रेजेंटेशन दो. वो कहते हैं सर जज साहब से काम कैसे लें? मैं कहता हूँ फाइव यू में तीन जुमले बोलूँगा. मैं जज साहब को बोलूँगा कि मैं मैडम सारा बिलाल का शागिर्द हूँ, मैंने उनसे काम सीखा है. मैं वादा करता हूँ कि मैं तारीख और एडजमेंट नहीं लूँगा. मैं तारीख नहीं लूँगा. और मेरा तीसरा वादा है कि मैं बहुत मेहनत करूँगा केस में. आप ये तीन चीज़ें प्रिजाइडिंग ऑफिसर को बता दें. प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स ऐसे ही नहीं लोगों के केसेस थमा देते. वो कला को वो देखते हैं कि कौन सा वकील है जो हु वुड गो एन एक्स्ट्रा माइल, जैसे मैडम कह रही हैं कि हु वुड गो एन एक्स्ट्रा माइल, हु वुड मेक द एफर्ट. सो इसमें किसका फ़ायदा हो रहा है? ये फ़ायदा ना सिर्फ डिज़र्विंग मुस्तहिक का हो रहा है फ़ायदा, ये वकील साहब का भी फ़ायदा हो रहा है. बट सर मैं आपसे इधर ही पूछना चाहता हूँ. देखें, जब आप थोड़ी तहकीक करते हैं आप देखते हैं कि इस मुल्क में एक बच्चा बटवा चोरी करने के जुर्म में 4-4 साल अंदर है, लेकिन यहाँ पर साथ ही जो तफरीक आप देखते हैं कि मुल्क का वज़ीर आज़म जो है वो कुछ भी करके बाहर है. इसी तरह अगर आप ऑन अ डिफरेंट प्लेन बात करते हैं, आप 302 के मुलज़िम की आपने बात की, पाकिस्तान में बड़ी कॉमन चीज़ है कि आप 302 कर लें, लेकिन यू हैव दैट थिंग एट द बैक ऑफ योर माइंड कि आप आराम से इक्विट हो जाएंगे, इस सिस्टम में कोई इतना बड़ा मसला नहीं है अगर आपके पास एक वकील अच्छा है. और ये बड़ी कॉमन स्टेटमेंट है कि जी तगड़ा वकील करो तो थोड़ा कम सिद्ध है. सवाल ये फिर ये
क्यों चीज़ें जन्म लेती हैं, ये वजह या तो फिर इसकी वजह लेट्स बी ओपन जुडिशरी है, आप लोगों को सीरियस लेती है हमें सीरियस नहीं लेती, या इसकी वजह ये है कि आप वाकई ही इफेक्टिव रिप्रेजेंटेशन दे रहे हैं या बेहतर रिप्रेजेंटेशन दे रहे हैं, या फिर कोई और तीसरा रीज़न है जो कि आप इफेक्टिव और बेहतर रिप्रेजेंटेशन ऑलवेज मेक्स द डिफरेंस. दी जजेज आर ऑल इयर्स. जजेज आपसे सिर्फ एक ही चीज़ एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं, असिस्टेंस, जो अनफॉर्चुनेटली अब मिल नहीं रही है. जजेस को ख़ुद मेहनत करनी पड़ रही है. वकील साहब अपनी फाइल पढ़ना भी जो है वो गवारा नहीं करते, और बैठे वो फ्रस्ट्रेटेड होते हैं. बड़ी बेसिक बात है, गॉड हेल्प दोज हु हेल्प देमसेल्व्स. आपने अपने हालात ख़ुद बेहतर नहीं करने तो कैसे आप, यू नो, मिरेकल्स डोंट हैपन. तो दिक्कत यहाँ पर आती है, जहाँ पर लोग अदालतों में जाते तो हैं मगर वो दे शर्क वर्क, दे डोंट वर्क हार्ड इनफ, कि यही वो ब्रीफ्स हैं जिससे एक तो आपने एक मुकदमे की जिम्मेदारी आप लेना, अगर आप उसमें अपना 100% देना, तो अगर 100% नहीं दिया तो ये मैं तो इसको गुनाह समझता हूँ. तो आपके ख्याल में जिन लोगों को रिलीफ पाकिस्तान में नहीं मिलता लेट से, या जिनको मिलता है उसमें 100% वर्क का अमल दखल है? देखिए, ये वही बात है कि आपने इंसाफ किस चीज़ का नाम रखा हुआ है. मेरी नज़र में इंसाफ मिलता ही गरीब आदमी को है. मैं बताता हूँ वो कैसे. गरीब आता है वो बहुत फोकस्ड है, वो कमिटेड है, वो रेजोल्यूट है, और वो कहता है कि मैंने तब तक गिव अप नहीं करना जब तक मुझे इंसाफ नहीं मिल जाता. मैंने गरीब के केस को खामोशी से, हाँ एक फ़र्क है, गरीब के केस को मीडिया की तवज्जो नहीं मिलती. Yes. मीडिया और न्यूज़पेपर्स की जो सारी स्पेस और जगह है वो आपके वेल्दी बिग विग्स, पॉलिटिकल स्टॉलवर्ट्स, देम एंड देयर करप्शन, ये सारे उनकी नज़र हो गए कि गरीब के लिए टाइम नहीं मिलता. आपकी मिसकंसेप्शन है अगर आप समझते हैं कि गरीब को पाकिस्तान में इंसाफ नहीं मिलता. वो चुप चुपीते इज़ अ वेरी गुड एक्सप्रेशन. वो आके अपना इंसाफ ले जाता है और उसको इंसाफ लेना आता है. उसको वकील भी मिलता है, उसको जज की तवज्जो भी मिलती है, और उसको उसकी सुनवाई भी होती है, उसको लीगल रिप्रेजेंटेशन भी मिलती है. ये मैं मानता हूँ कि उसको लीगल रिप्रेजेंटेशन की परहैप्स वो फिनिश वो नहीं होती जिसके मुतल्लिक आज बात हो रही है. नए पाकिस्तान की बात कर रहे हैं, उस पर देखना पड़ेगा. बट नेवरदलेस द लॉयर और द काउंसिल और जजेस भी इस बात पे बड़े सिंपथेटिक होते हैं. जजेस देखते हैं जेल अपील्स में दैट दिस इंडिविजुअल इज अनरिप्रेजेंटेड. वो खुद दे मेक एन एफर्ट, दे गो थ्रू द फाइल कि अगर लॉयर की तरफ से कोई डेफिशिएंसी है तो वो जज साहब अपनी ड्यूटीज़ में, मैंने एक बारहा देखा है कि वो फाइल का मुकम्मल मुताला करते हैं कि कोई ऐसी चीज़ तो नहीं है जहाँ पर ये डिसएडवांटेजेस पोजिशन में चला गया है ये साइल. तो सर, आपके चाहे CRPC हो, चाहे आपके PPC हो, इन लोगों का हमेशा से ख्याल रखा गया. चाहे आप पेमेंट ऑफ दियत पे देख लें, चाहे आप अर्श पे देख लें, चाहे आप कॉम्पनसेशंस पे देख लें, चाहे आप फाइंस पर देख लें, और ये जो ह्यूज फाइंस आए हैं पीपल विद डीप पॉकेट्स, ये तो उन मॉडर्न और जदीद जुर्मों में आए हैं जो आज के दौर की यहाँ पर तो हर चीज़ का ख्याल रखा जाता है. और दी अंडर प्रिविलेज्ड, दी लेस प्रिविलेज्ड का तो ख्याल ऐसे भी बहुत सारे फिलेंथ्रोपिस्ट्स हैं जो जेल में आके ऐसे लोगों की मदद करते हैं और उनके अनपेड फाइंस और उनकी कॉम्पनसेशन पे. अच्छा, इस पर मैं एक बात जरूर करना चाहूँगा बिकॉज प्रैक्टिस में हमने एक चीज़ देखी है. दिस इज समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग एंड आई एम नॉट श्योर अबाउट द ट्रायल कोर्ट्स, बट हाई कोर्ट एंड सुप्रीम कोर्ट में तो जब कोई वो जिस तरह लॉर्ड डेनिंग होते थे कि एन ओल्ड लेडी या कोई खातून आ रही है या कोई गरीब आदमी आ रहा है, और साकिब मसार साहब तो बिलखसूस ये सब वो लोग थे, दे वुड मेक श्योर कि उनकी रिप्रेजेंटेशन भी वो खुद करें. सो गरीब को इंसाफ तो नहीं, एक एडिशनल इंसाफ, बल्कि मैं तो समझता हूँ हाई कोर्ट में. आई कंप्लीटली डिसएग्री एंड आई विल टेल यू व्हाई. ठीक है ना, पहली बात है कि जो एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसिस हैं आपके अपेलेट कोर्ट सुपीरियर जजेस डू नॉट हैव द पावर. वो अपनी अदालत से जाके ना वो एविडेंस को कॉल करते हैं, ना उनके पास टाइम होता है. उनके सामने जो रिकॉर्ड होता है, देर बाउंड बाई इट एंड देर लेफ्ट विद इट, राइट. सो जो तमाम केसेस, हम तो केसेस ही वही करते हैं जो 20-20 साल बाद सुप्रीम कोर्ट से भी डिसाइड हो गए होते हैं, और यही चीज़ हम बार बार सुप्रीम कोर्ट के सामने और सुपीरियर कोर्ट्स के सामने ला के दिखाते हैं कि जी ये एविडेंस थी जो मिस हो गई,
राइट सामने पड़ी हुई थी एविडेंस मिस होगी वकील ट्रायल कोर्ट से मिस हुई वकील से एंड अ लॉट ऑफ टाइम्स व्हाट्स हैपनिंग इज कि ना ट्रायल कोर्ट ने अपना प्रोसीजर नहीं फॉलो किया वो प्रोसीजर को ना जानते हैं ना उसको फॉलो किया ना किसी ने nobody gave a damn about that procedure basically so you know those decisions are getting rubber stamped at the high court and the supreme court because it's not the superior court's judges fault wo to wahi file dekhte agar aap statistics dekhe mujhe yaad hai mere ustad azam sahab ki bahut badi practice hua karti thi jab salman ki bhi hoti thi aur hai जब मैं उनके साथ काम करती थी तो वो यही कहते थे कि जी जितने भी वो कहते थे सारा तुम क्या फिक्र करती हो ये कैपिटल सेंटेंसेस की इनकी छः छः अपीलें एक दिन में लगी होती थी एक दिन में और वो छः छः अपीलें जीत रहे होते थे डेथ सेंटेंसेस कॉन्फर्मेशन की जगह रिवर्ट हो रहे होते थे सो ऑफिशियल स्टेटिस्टिक्स कोई नहीं होते थे लेकिन सारे वकला पंजाब के बड़े फौजदारी वकला यही कहते थे कि ट्रायल कोर्ट से अबाउट 75% सेंटेंसेस तो हाई कोर्ट में खारिज हो रहे हैं राइट नाउ उल्टा बात एग्जैक्टली बट नाउ यू लुक एट द सुप्रीम कोर्ट अंडर जस्टिस खोसाज कोर्ट राइट द होल टाइम ही वाज एट द सुप्रीम कोर्ट इफ यू लुक एट हिज स्टैटिस्टिक्स जो हम जस्टिस प्रोजेक्ट ने पब्लिश किए हैं ही एनालाइज हिज जजमेंट्स एंड पब्लिश्ड इट ही सिंगल हैंडेडली ओवरटर्न्ड इवन मोर ऑफ देम बिकॉज ऑफ फॉल्टी एविडेंस बिकॉज ऑफ दिस नाउ With all of that happening, right? All of these checks happening, do you know कि हमारा मुल्क दुनिया में सबसे बड़ी रिपोर्टेड डेथ रो पाकिस्तान की है सबसे ज़्यादा पर एनम डेथ सेंटेंसेस पाकिस्तान की अदालतें दे रही हैं स्टिल राइट सो आप सोचो कि ये प्रॉब्लम ऑफ मिस कैरेजेस ऑफ जस्टिस ऑफ मिस अप्लाइंग दिस डेथ सेंटेंस कितनी ज़्यादा है कि अगर आप 75% हाई कोर्ट में काम हो रहे हैं और फिर ऊपर जाके सुप्रीम कोर्ट और उसके ऊपर पाबंदियाँ डालें और कम्यूट करें एंड स्टिल वी आर नंबर वन इन द वर्ल्ड इन ऑल ऑफ दिस व्हाट्स हैपनिंग इज दैट यू नो द इंटायर सिस्टम यू आर राइट कानून यहाँ पे इंतज़ाम हमारा निज़ाम प्रोवाइड्स अस ऑल ऑफ दीज सहूलतें बट यू नो वी आर टॉकिंग अबाउट something that doesn't is not working on the practical level at all right there the state council that we have are grossly inexperienced and they don't unko hum kitni unki fees hogi 7000 hogi 10000 hogi agar aap maathe se maatha faujdari vakil bhi le in an outlying area shekhupura mein le le ki adalat mein session kachehri mein le le तो उसकी क्रिमिनल ट्रायल की एटलीस्ट 80,000-60,000 लाख रुपए तो उसकी ट्रायल की होगी तो आप स्टेट काउंसिल को ला के दे रहे हैं 5,000-7,000 रुपए क्या एफर्ट करेगा बंदा और किस किस्म का बंदा जाके वो खुद ले लेता है बट वो जाके लोगों को कहते हैं जी आप मुझे 10-15,000 और दें वरना आपका केस नहीं मैं कर सकता दिस इज नॉट एन एनेक्डोटल एविडेंस आई थिंक दिस इज एन अनएंडिंग डिबेट बट आई एम रेस्ट ऑफ टाइम तो मैं थोड़ा सा इसको वन अदर पॉइंट देयर आर वेज टू फिक्स दिस राइट जो आपने बात की कि यंग लोग आके 302 के केसेस कर रहे थे अमेरिकन बार एसोसिएशन एंड द बार टुक दिस अपॉन देमसेल्व्स दे पास्ड मिनिमम स्टैंडर्ड रूल्स फॉर कैपिटल डिफेंडेंट्स राइट जिसके अंदर उन्होंने कहा कि स्टेट अपॉइंटेड काउंसिल जब स्टेट अपॉइंट करेगी फॉर अ डेथ पेनल्टी डिफेंस इट हैज़ टू बी अ सीनियर काउंसिल विद 10 years एक्सपीरियंस एंड अ जूनियर काउंसिल विद व्हाटएवर मैं इनसे इस हद तक तो मुत्तफिक हूँ और इस पे मेरा ख्याल है कोई दो राय होंगी नहीं कि क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को मेजर रिफॉर्म्स की ज़रूरत है मैं आपके इस इनिशिएटिव को अहमद पंसोता साहब और इन प्रोग्राम्स को जो लीगली स्पीकिंग आपने ये टॉपिक्स ये ऐसे अनटैप्ड एरियाज़ और टॉपिक्स इन पे पहले बात नहीं हुई इससे डेफिनेटली एक अवेयरनेस भी क्रिएट हो रही है और ये मैसेज और ये कंसर्न्स भी बहुत सारे लोगों तक पहुँच रहे हैं कि इतने सीरियस ऑफेंसेस और इतने अहम केसेस जिनके कॉन्सिक्वेंसेस डेथ्स सेंटेंस और डेथ की पनिशमेंट की फॉर्म्स में उसमें लोगों को रेकलेस केयरलेस हाफ हार्टेड अप्रोचेस मेहनत वो नहीं चलेंगी और ये बात दुरुस्त है कि पीपल विद एडिक्वेट बैकग्राउंड विद प्रॉपर लीगल ट्रेनिंग विद द करेक्ट अमाउंट ऑफ इंथ्यूजियाज्म टू डिफेंड देयर क्लाइंट्स सिर्फ वो लोग ही हैं जिनको मौका मिलना चाहिए और ऐसे बहुत सारे लोग मौजूद हैं ये काम ट्रायल कोर्ट का है ये काम हाई कोर्ट का है और इसके ऊपर काम होना चाहिए कि कौन से वो लोग हैं जो क्वालिफाई करें कि वो ऐसे केसेस में आके
तो अपने इन लोगों को जो है वो रिप्रेजेंटेशन दें। मैं साथ ही साथ में ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि पाकिस्तान में एक और भी बड़ी प्रोविज़न मौजूद है आपके CRPC में, और ये उन डिससेटिस्फाइड, डिसग्रंटल्ड, नाउमीद लोग जो सिस्टम से नाउमीद होते हैं, पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जहाँ पर इस्तगासे की प्रोविज़न है सेक्शन 200 की। ये किन लोगों के लिए कि सिस्टम मुझे सपोर्ट नहीं कर रहा मगर मैं अपना केस साबित करना चाहता हूँ। सो पाकिस्तान में तो आपके पास प्रोसिक्यूशन की फॉर्म में प्रोसिक्यूटर्स मौजूद हैं, डिफेंस काउंसल्स की सूरत में लोग मौजूद हैं जो आपकी रहनुमाई और आपकी पैरवी करेंगे, बहुत सारी लीगल एड ऐसे इंस्टीट्यूट्स और ऐसी NGOs और ऐसे इदारे सामने आ चुके हैं, फॉरेन फंडिंग भी एक टाइम पर बहुत ज़्यादा आई, हाँ हालांकि ये हमारे इश्यूज़ हैं बट दे केम टू आर रेस्क्यू, और उन्होंने ये ट्रेंड सेट करना चाहा कि इन लोगों की रिप्रेजेंटेशन, इनको ये महसूस नहीं होना चाहिए कि शायद बेहतर वकील होता तो मुझे बेहतर इंसाफ मिल जाता। सो ये बहुत मेरा ख्याल है कि ये तो उसकी एग्नी और उसकी मिजरी से पूछें जो डेथ सेल में मौजूद है। मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा आपको, नॉट स्पीकिंग फ्रॉम एनी स्टेटिस्टिक्स, नॉट रेफरिंग टू एनी NGO's वर्क, ये मेरी पर्सनल इंटरेक्शन है उन लोगों के साथ जो एग्जीक्यूट हुए हैं, कि 10 में से 7 लोग जब सुबह बावजू होके अपनी तमाम लीगल रेमेडीज़ जो अवेल कर चुके होते हैं और ब्लैक वारंट्स इशू हो चुके होते हैं, वेन दे आर गोइंग टूवर्ड्स दी गैलोज, तो वो जाने से पहले जब अपने इनमेट्स को खुदाफिज़ कहते हैं, तो एक बड़ी फेमस हमारी थ्योरी है, अ डाइंग मैन, अ मैन नेवर डाइज विद अ लाई ऑन हिज लिप्स, जिस पे डाइंग डिक्लेरेशन का भी कॉन्सेप्ट हमारा वहीं से इम्पोर्ट होता है। तो वो 10 में से 7 लोग बता के जाते हैं कि ये काम मैंने नहीं किया, ओनली 3 रिग्रेट, रिपेंट एंड क्राई, कि जो बोया वही काटा। सो जहाँ पर 10 में से 7 कन्विक्शंस अनसेफ हों और 7 कन्विक्शंस में लोग फ्रस्ट्रेटेड और इन एंगर दे गो टूवर्ड्स देयर एग्जीक्यूशंस, इट्स अ मोमेंट ऑफ कंसर्न फॉर ऑल स्टेक होल्डर्स इन्वॉल्व इन क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम, कि शायद उनको सही वकील नहीं मिले, शायद उनको सही पैरवी नहीं हो सकी उनके मुकदमे की, या बहुत सारे अहम ऐसे एविडेंसेस हैं जो सामने नहीं आ सके। मगर ओवरऑल मैं ये कहूँगा, पाकिस्तान में आपकी जेब जो आपको इजाज़त देती है, और जेब नहीं भी इजाज़त देती, 500 रुपये का रिट पिटिशन की आपने फ़ी देनी है और ख़ुद जज साहब के सामने खड़े हो जाएं कि मेरा ये कंसर्न है, जैसी आपकी जेब इजाज़त देती है वैसी आपको लीगल रिप्रेजेंटेशन मिल जाती है। जस्ट कंपेयर इट विद US एंड UK, जहाँ वकील को फ़ोन भी करना है तो बिल आएगा, आपने उससे 1 घंटा भी लेना है तो बिल आएगा, और इन अक्रॉस द बॉर्डर इन इंडिया अच्छे लॉयर्स तो कहते हैं वी विल चार्ज यू बाय द आवर। तो पाकिस्तान में फिर भी इंसाफ फौरी भी है, सस्ता भी है और अफोर्डेबल भी है, और मैं तो ये समझूंगा कि आप इसको कंपेयर करें विद द सिविल जस्टिस सिस्टम। मेरे दफ्तर में अगर 2,500 मुकदमा हमने आज दिन तक निपटाया है, मेरे ऑफिस में कोई फाइल 1 साल से ज़्यादा नहीं रही। 1 साल के अंदर अंदर उसका इधर दिस वे और दैट वे लोगों को इंसाफ मिल गया, वॉट एवर द मीनिंग ऑफ इंसाफ इज, वहाँ डिलेज नहीं हुए। सो हमें ऑफ कोर्स बेहतरी की बेहद ज़रूरत है, और ऐसे प्रोग्राम्स बहुत अवेयरनेस क्रिएट कर रहे हैं, और आप थैंक यू, बहुत नेकी का काम है जो आप ये कर रहे हैं, और इससे बहुत सारे लोग बहुत मोटिवेट भी होते हैं और बहुत कुछ सीखेंगे भी। जी सारा, आई जस्ट लाइक यू टू गिव अ कंक्लूडिंग नोट। मैं सिर्फ ये कहना चाहती थी कि जो आज बातें सलमान ने कही हैं यहाँ पे, मैं वाकई उनसे अग्री करती हूँ और वो कुछ हद तक दुरुस्त हैं, और जो भी इनकी प्रैक्टिस रही है और जिन जिन यंगस्टर्स को इन्होंने ट्रेन किया है वो मैंने भी देखे हैं, वो मार्केट में आए हैं, वो अदालतों में मैंने उन्हें देखा है, और वो बाय फार वो सबसे मेहनत करने वाले, पैशन से अपना केस लड़ने वाले हैं, और काश आप हज़ारों और इस तरह को ट्रेन करके सिस्टम में लेके आए। लेकिन मैं सिर्फ इतने इस हद तक जो है ना आपकी बात से डिफ्रेंशिएट करती हूँ या इख्तलाफ करती हूँ कि जिस निज़ाम की आप बात करें, जो निज़ाम हमारे कानून में लिखा हुआ है और जो दीपाल पुल की कचहरी में हो रहा है, उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। और यही बात जो कचहरियों में, आउटलाइन कचहरियों में जो गरीब कैदियों को
इंसाफ की सहूलियात यही प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट, यही स्टेट अपॉइंटेड काउंसिल, यही वकला, यही जज साहिबान, ये तमाम निज़ाम उस गरीब कैदी जिसको कानून में ये तमाम हकायक दिए गए हैं उसको फेल कर रहा है और बार बार फेल कर रहा है। और यही बात इसीलिए हम देख रहे हैं कि जो जो ट्रायल कोर्ट की अदालतों से फैसले आते हैं वो हाई कोर्ट में 75% भी ओवरटर्न हो और सुप्रीम कोर्ट में फिर जाके 70% रिटर्न हो, तो फिर भी हमारे जो डेथ रो है और हमारे जो जेलें हैं वो भरी पड़ी नहीं हैं ऑफ दीज केसेस। और हम दुनिया भर में हमारे जो स्टैट्स हैं वो सबसे ज़्यादा हैं इन टर्म्स ऑफ ये संगीन सज़ाओं के मामले में। सो ये जो बहरान है हमें इस वक्त, ये एक क्रिमिनल जस्टिस क्राइसिस है जो कि हमारे आम शहरी और गरीब कैदियों को फेल कर रहा है। और इसको ठीक करने के लिए हमें सबसे पहले इस बात को अपने पल्ले से बांध देना चाहिए कि एक गरीब आदमी की एंट्रेंस और पार्टिसिपेशन एक फौजदारी मुकदमे में कैन नॉट बी ऑन द सेम लेवल एज अमीर आदमी। ये हम बात को एक्सेप्ट करने पड़ेगी, और जब हम एक्सेप्ट करेंगे तो हम इस रियलिटी को, इस हकीकत को अपने सामने रखते हुए हम उस सिचुएशन को डील कर सकेंगे और उसके लिए एक इफ़ेक्टिव स्ट्रेटजी बना सकेंगे। लेकिन जब तक हम ये ब्लाइंडर्स रखेंगे और समझेंगे कि जी कानून में लिखा है तो बस हो रहा है, ये तब तक हम जो एक्चुअली ऑन द ग्राउंड हो रहा है, जो हमारी नज़रों के सामने हो रहा है, जो इन गरीब लोगों से, इन कैदियों से जाके पूछेंगे जी आपका एक्सपीरियंस क्या था स्टेट अपॉइंटेड काउंसिल के साथ, ट्रायल कोर्ट के सामने, प्रोसिक्यूशन के सामने, पुलिस के सामने क्या आपका एक्सपीरियंस था, तब तक हम एक इंटायर रियलिटी से रिमूव करके हम वो सोल्यूशन ही नहीं पेश कर सकते जिससे ये निज़ाम दुरुस्त हो। थैंक यू सारा एंड थैंक यू सलमान साहब। इट वॉज़ अ वेरी वेरी प्लेजेंट डिस्कशन। आपने बात सुनी पाकिस्तान के टॉप वकला की कि वो क्या सोचते हैं गरीब आदमी के बारे में, अमीर वकला क्या सोचते हैं, ये भी आज आपके सामने बात आई। लेकिन बड़ा इंटरेस्टिंग मोशन था मेंबर्स, आई होप कि आप लोगों ने अपना अपना डिड्यूस किया होगा कि हु वॉज राइट हु वॉज रॉन्ग। ऑफकोर्स किसी एक की राय ठीक हो सकती है। सारा हैड सम वेरी इंटरेस्टिंग पॉइंट्स टू मेक, जिनमें सबसे इंपॉर्टेंट बात ये थी कि पाकिस्तान का निज़ाम जो मर्ज़ी हो, पाकिस्तान का कानून जो मर्ज़ी कहता हो, CRPC PPC जो मर्ज़ी कहती हो, ऑन ग्राउंड जब आप देखते हैं तो गरीब के लिए कानून और है, अमीर के लिए कानून और है। अगर उस गरीब ने अमीर के मुताबिकत से कानून को अपने तरफ इन्फोर्स करवाना हो तो देन ही हैज़ टू गो फॉर अ वेरी वेरी गुड काउंसिल लाइक सलमान साहब। सलमान साहब की ऑन द कॉन्ट्ररी बड़ी इंटरेस्टिंग पोजिशन ये थी कि पाकिस्तान का जो निज़ाम है वो बज़ाहिर लगता है बिकॉज ऑफ द मीडिया, बिकॉज ऑफ द यू नो द हाइप दैट इट गेट्स, कि वो अमीर को फेवर कर रहा है, वेयर एज एक गरीब बड़ा तरीके से इंसाफ लेके चला जाता है। अगर इंसाफ की कोई भी डेफिनेशन हो, ख्वा वो कन्विक्शन हो, ख्वा वो इक्विटल हो, या वो किसी भी फॉर्म में इंसाफ हो, लेकिन उसको इंसाफ मिलता है। देयरफॉर ये बात कहना कि गरीब और अमीर के लिए मुख्तलिफ एक निज़ाम है, एक स्टैंडर्ड है, ये बात गलत है। एंड पे फैसला आपका है कि किसकी बात दुरुस्त थी, बट आई थॉरली इंजॉयड द डिस्कशन इन दिस डिबेट। अगले हफ्ते आपसे मुलाकात होगी एंड वी विल ट्राई टू कम अप विद अनदर इंटरेस्टिंग टॉपिक। खुदा हाफिज़।